ये देखिए फ्रेंड, मैंने इस ऐप में बहुत सारे स्क्रैच कार्ड जीते हैं, जिससे मैंने 632 रुपये अर्न किए हैं और कुछ स्क्रैच कार्ड बाकी है जिसको स्क्रैच करना है। चलिए मैं आपको सामने लाइव स्क्रैच कर देता हूँ, देखते हैं क्या मिलता है। चलिए ये देखिए बेटर लक। चलिए नेक्स्ट, ये भी बेटर लक, ये बेटर लक। ये स्क्रैच कार्ड आपको किसी भी 500 रुपये का पेमेंट करेंगे तो आपको ये फ्राइडे को स्क्रैच करने को मिलेगा। चलिए देख लेते हैं और में क्या है। सब खाली खाली खाली। बेटर लक। वन लाख कितना निकला? कितना निकला थे? कौन है? कैसे बच्चे तो सब खाली खाली जा रहा है। कुछ भी नहीं निकला ना। सच बता के कोई फायदा नहीं है। खाली सब खाली दीजिए। खाली 150 वाला ही है ना, कलर बदल हुआ है। 3 डला 500 8 है वो हुआ। वो खोलो, वो पीला वाला खोलो। पीला वाले में काम नहीं है। तो 1 लाख वाला वो है। वही नहीं, इतना टेंशन करे खाली का फायदा। वैसे आदमी अब ध्यान नहीं देते सब पर। एक को दूर का जो सबर होते हैं ना, बड़ा बैलेंस।